In this video, you will learn about arithmetic if statement. You have already learned about logical if statement and block if statement. This statement acts like three statements which, according to the value of arithmetic expression, that can be negative, zero or positive. It transfers the control depending upon the value of arithmetic expression. Its general form is given by this. You have to write the word if, and in the bracket there is some arithmetic expression, and S1, S2, S3, these are separated by commas, and these are executable statement numbers. So this is the syntax to write arithmetic if statement, where S1, S2, S3 are executable statement numbers. And you can understand it in the form of flowchart like this. Depending upon the value of arithmetic expression, if arithmetic expression value comes out negative, then control will be passed to statement number S1. But if it comes out zero, then control will be passed to statement number S2. And if the value of arithmetic expression is positive, then control will be passed to the statement S3. Means, agar arithmetic expression ki value aapke paas solve karne ke baad negative aati hai, to ye wali statement execute hogi S1. Agar uski value 0 aati hai, to ye wali statement execute hogi S2. और अगर arithmetic expression की value positive आती है, तो statement S3 will be executed. इसीलिए arithmetic if statement एक switch की तरह काम करती है. It acts like three statement switch. अगर उसकी value negative आती है, तो अलग statement execute होगी. 0 आती है, तो दूसरी statement execute होगी. और अगर positive आती है, तो तीसरी statement execute होगी. Let us do this statement or understand this statement in terms of this example. We have already done this example for logical if statement and block if statement. We will do the same example to understand the difference between these three statements. Dekho beta, last time humne jo program likha tha to find the largest of two numbers using logical if statement आप कर चुके हैं, block if statement कर चुके हैं. आज हम करेंगे arithmetic if statement की help से इस program को लिखेंगे. तो सबसे पहले आप first column में ही C या star या C double star ये लिखना जरूरी है. It stands for comment कि आप अपने program को क्या heading देना चाहते हैं. तो कुछ बच्चों ने अभी जो last वाला program लिखा था, उसमें इस सी को नहीं लिखा था, ना ही यहाँ पर स्टार लिखा था. सो दैट इज़ रॉन्ग. यू हैव टू राइट दिस सी और स्टार और सी डबल स्टार. दैट इज़ मैंडेटरी. नेक्स्ट, यू कैन गिव एनी हेडिंग टू योर प्रोग्राम प्रोग्राम टू फाइंड लार्जर ऑफ टू नंबर्स. इसमें आप साथ में ये भी ऐड कर सकते हो, प्रोग्राम टू फाइंड लार्जर ऑफ टू नंबर्स यूजिंग अर्थमेटिक इफ स्टेटमेंट. उससे और क्लियर हो जाएगा कि आप कौन सी स्टेटमेंट के बारे में एक्सप्लेन करना चाहते हो. नेक्स्ट में लिखा इंटीजर ए कोमा बी कोमा लार्ज. ये तो हमने कल भी किया था. राइट स्टेटमेंट भी सेम है जो हमने कल की थी. रीड भी सेम है. अब देखो इफ स्टेटमेंट इसमें अलग है. उसमें अलग क्या है, इफ आई एफ इफ लिखना है, ब्रैकेट के अंदर अर्थमेटिक एक्सप्रेशन लिखना है. अब हमने कल हमने लॉजिकल एक्सप्रेशन लिखा था उसके अंदर, आज हम इसमें क्या लिखेंगे, अर्थमेटिक एक्सप्रेशन. बी माइनस ए, अब हमारे पास टू नंबर्स हैं ए एंड बी, हमने उन दोनों का डिफरेंस देखना है. बी माइनस ए, बी माइनस ए दिस इज़ एन अर्थमेटिक एक्सप्रेशन. उसके बाद लिखा है 10, 15, 20. ये 10, 15, 20 क्या है, दीज आर द एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट नंबर्स. अगर बी माइनस ए की वैल्यू नेगेटिव आती है, तो कौन सी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, जो स्टेटमेंट नंबर 10 पे है. और अगर b माइनस ए की वैल्यू 0 है, तो स्टेटमेंट नंबर 15th एग्जीक्यूट होगी. और अगर b माइनस ए की वैल्यू पॉजिटिव है, तो स्टेटमेंट नंबर 20 विल बी एग्जीक्यूटेड.
अब इसमें ज़रूरी नहीं है आप यही नंबर्स लिखो 10, 15, 20, 10, 20, 30 भी आप लिख सकते हो, अपनी मर्जी से कोई भी स्टेटमेंट नंबर इसमें दे सकते हैं। अब इसमें देखो बी माइनस ए, अगर मान लो बी की वैल्यू आप ले लो इसमें 20 और ए की वैल्यू आप ले लो 30, तो बी माइनस ए कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। 20 - 30 विल बी इक्वल टू -10, तो कौन सी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, स्टेटमेंट नंबर 10, क्योंकि डिफरेंस जो है इन दोनों नंबर्स का नेगेटिव आया है। तो स्टेटमेंट नंबर 10 देखो कौन सी है, ये है स्टेटमेंट नंबर 10, इसमें लिखा हुआ है लार्ज इज इक्वल टू ए, क्योंकि b माइनस ए का डिफरेंस नेगेटिव आया है, इससे ही पता चल रहा है आपको कि a ग्रेटर नंबर है और b स्मॉलर नंबर है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, लार्ज इज इक्वल टू a, मीन्स जो लार्ज वेरिएबल है अब अपने अंदर कौन सी वैल्यू स्टोर कर लेगा, a की, बिकॉज a इज़ लार्जर। उसके बाद यहाँ पे इससे अगली लाइन में देखो क्या लिखा है, गो टू 30, इस स्टेटमेंट के बाद ये लिखा है गो टू 30। अब 30 नंबर स्टेटमेंट पे जाओ, उसमें देखो क्या लिखा है, राइट द लार्जर ऑफ टू नंबर्स इज लार्ज, जो कल हमने लिखा था सेम वही है राइट स्टेटमेंट, मीन्स यहाँ पर अगर b माइनस ए की वैल्यू नेगेटिव आई तो आपको पता चल गया कि लार्जर नंबर a है, तो लार्ज की वैल्यू क्या हो गई, a। अब उसको डिस्प्ले करवाना है तो उसके लिए हमें राइट स्टेटमेंट पे जाना है, तो यहाँ पर लिखना ज़रूरी है गो टू 30, 30 पे उसको राइट करवाएंगे या डिस्प्ले करवाएंगे विद द हेल्प ऑफ दिस राइट स्टेटमेंट। नेक्स्ट, अगर मान लो इसी सेम एग्जांपल में हम ए और बी दोनों की वैल्यू इक्वल ले लें, ए की वैल्यू भी हम 20 ले लें, तो बी और ए का जो डिफरेंस है वो कितना आएगा, 0। अगर 0 आता है डिफरेंस तो स्टेटमेंट नंबर 15 विल बी एग्जीक्यूटेड, तो सीधा कंट्रोल कहाँ जाएगा, 15 नंबर स्टेटमेंट पे। तो दोनों इक्वल हैं तो अब हमें लिखवाना है, डिस्प्ले करवाना है कि बोथ ए एंड बी आर इक्वल, तो 15 नंबर स्टेटमेंट देखो क्या है, राइट स्टेटमेंट है a and b are equal, that is in single quotes, means this will be printed। अगर हम b को 20 ले लें और a को ले लें 10, तो b माइनस a की वैल्यू क्या आएगी, 10, that will be positive। तो अगर पॉजिटिव आएगी तो कंट्रोल विल बी पास टू स्टेटमेंट नंबर 20। देखो स्टेटमेंट नंबर 20 कौन सी है, large is equal to b। अगर इनका डिफरेंस पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब b ग्रेटर है, क्योंकि b माइनस ए पॉजिटिव कब आएगा, जब b ग्रेटर होगा। तो अब लार्ज जो वेरिएबल है वो किसकी वैल्यू अपने अंदर स्टोर करेगा, किसकी वैल्यू करेगा, b की वैल्यू, बिकॉज b इज़ लार्ज नाउ। तो इसके बाद लार्ज इज इक्वल टू b, अब आपने ये स्टेटमेंट लिख दी, इसके बाद ऑटोमेटिकली नेक्स्ट स्टेटमेंट ये वाली एग्जीक्यूट होगी। बट यहाँ पर देखो, जब लार्ज इज इक्वल टू ए था तो हमें यहाँ लिखना पड़ा था गो टू 30, मीन्स लार्ज की वैल्यू जब ए असाइन हो गई थी तो उसको डिस्प्ले करवाने के लिए हमें डायरेक्ट कंट्रोल यहाँ पर भेजना था, स्टेटमेंट नंबर 30 पे उसको डिस्प्ले करवाना था, बट इसमें गो टू 30 नहीं लिखा, क्योंकि इससे नेक्स्ट स्टेटमेंट 30 ही है, वो अपने आप एग्जीक्यूट होगी ही। नेक्स्ट इज स्टॉप एंड देन एंड। अब देखो इस पे 40 नंबर दे रखा है इसको, और यहाँ पे लिख रखा है स्टॉप। तो बेटा देखो, यहाँ पर राइट स्टेटमेंट जब हमने लिखी थी ए एंड बी आर इक्वल, उसके बाद नेक्स्ट लिखा था गो टू 40, मीन्स ये प्रिंट होने के बाद, ये डिस्प्ले होने के बाद प्रोग्राम को स्टॉप भी करना है और एंड भी करना है। तो जो ये हम गो टू स्टेटमेंट यूज़ करते हैं, ये अभी आप नेक्स्ट लेक्चर्स में पढ़ेंगे। एक तो हमारा सिंपली एक स्टेटमेंट के बाद अगली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होती ही है, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि किसी भी पर्टिकुलर स्टेटमेंट के बाद बीच में से हम और स्टेटमेंट्स को स्किप करके नेक्स्ट किसी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम गो टू स्टेटमेंट यूज़ करेंगे। मीन्स जैसे इसमें लिख दिया गो टू 30, इसी प्रोग्राम की आउटपुट देखिए, आउटपुट कैसे दिखाई देगी, एंटर द वैल्यू ऑफ इंटीजर्स ए एंड बी, दो इंटीजर्स की वैल्यू ए एंड बी की एंटर करवानी है। तो ये राइट स्टेटमेंट की हेल्प से आपने ये राइट करवाया ही था, तो यहाँ पर आपको नंबर्स एंटर करने हैं, जब आप प्रोग्राम को रन करते हैं तो ये लिखा हुआ मिलेगा आपको, क्योंकि आपने सिंगल कोट्स के अंदर लिखा था। तो आपने मान लो दो नंबर्स एंटर करवा दिए, 100 और 24, तो द लार्जर ऑफ टू नंबर्स इज़
100, तो ये प्रिंट होके आ जाएगा, ये डिस्प्ले में आ जाएगा। तो आपने अभी तक 3 इफ स्टेटमेंट की हैं, तो आउटपुट तो तीनों में सेम ही आएगी, बट जो उनका सिंटैक्स है, तरीका है तीनों को यूज़ करने का, वो डिफरेंट है। तो आप इनमें से किसी को भी यूज़ करके ये प्रोग्राम लिख सकते हैं। अब इसमें देखो, इस पे डिपेंड करेगा, इस एक्सप्रेशन पे, कि आपकी b माइनस ए की वैल्यू पॉजिटिव है, नेगेटिव है या जीरो है। अगर मान लो b माइनस ए, यहाँ पर आप नंबर एंटर करवाते 100 100, दोनों नंबर 100 से करवा देते, तो आपका क्या प्रिंट हो के आता, यहाँ पर डिस्प्ले में आता a एंड b आर इक्वल।